नमस्कार दोस्तों, मैं अमित हमारे चैनल टेक्निकल एक्सप्लोरर में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम अनबॉक्स करने वाले 3 एक्सिस गिम्बल को, जिसका यूज़ करके आप बड़े आराम से अपने मोबाइल से प्रोफेशनल वीडियोग्राफर की तरह सीन शूट कर सकते हैं। तो ज़्यादा टाइम ना लगाते हुए जल्दी से इसको अनबॉक्स करते हैं, देखते हैं हमें क्या मिलता है बॉक्स के अंदर। मेरे ख्याल से इसको ओपन करने के लिए नाइफ़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो जल्दी से इसको ओपन करते हैं। ओके, ये है कुछ मैनुअल्स पेपर वर्क, जिसकी ज़्यादा ज़रूरत हमें पड़ेगी नहीं। अगर आपको इसकी एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है तो आप इसे स्कैन करके कर सकते हैं। DJI Osmo Mobile 2 के नाम से एप्लीकेशन है। अभी देखते हैं बॉक्स के अंदर और हमें क्या मिलता है। ओके, तो ये है एक केस। इसको कैरी करने के लिए बेस्ट रहेगा मेरे ख्याल से। केस की क्वालिटी तो काफ़ी अच्छी लग रही है मेरे को। देखते हैं अंदर क्या मिलता है। ओके, मैंने इसको उल्टा ओपन कर दिया है। ओके, तो ये है हमारी 3 एक्सिस गिम्बल। इसकी क्वालिटी तो काफ़ी बेस्ट है, प्रीमियम क्वालिटी है काफ़ी। ओके, और क्या मिलता है हमें। ये है एक माइक्रो USB केबल, जो शायद इसको चार्जिंग के लिए काम आएगी। बाकी कुछ नहीं है, बस हमारी गिम्बल ही है जो बॉक्स। तो क्वालिटी है वो इसकी काफ़ी प्रीमियम है, हाथ में लेके एक प्रोफेशनल लुक फील होता है। बात करते हैं इसके फिजिकल व्यू की, तो ये यहाँ पे चार्जिंग के लिए पोर्ट दिया गया है, और ये हमारी जॉयस्टिक है जिसका यूज़ करके हम मूव कर सकते हैं गिम्बल को इधर उधर। ओके, ये है पावर। ये पावर ऑन ऑफ बटन है, और ये वीडियो रिकॉर्डिंग कैप्चर करने के लिए, ये वीडियो रिकॉर्डिंग ऑन ऑफ या फिर फ़ोटो कैप्चर करने के लिए है। ओके, तो एक बार मैं अपना मोबाइल इसमें लगा लेता हूँ, फिर देखते हैं इसको। वैसे आप अपना मोबाइल यूज़ करने से पहले गिम्बल को ऑन नहीं करना है, उससे पहले इसको बैलेंस करना है। इसको बढ़िया से बैलेंस करना होगा। इसमें 220 ग्राम तक का वेट सपोर्टेड है। 5.5 या 6 इंच तक का मोबाइल इसमें आराम से लग सकता है। ओके, तो गिम्बल को ऑन करके देखते हैं। ओके, ये ऑन हो गया है। आप इस जॉयस्टिक का यूज़ करके अप डाउन लेफ्ट राइट कर सकते हैं। पावर की का यूज़ करके एक बार पावर की को प्रेस करके आप इसको लॉक मोड में डाल सकते हैं। उसके बाद में आप चाहे कितना भी भागे, मोबाइल बिल्कुल नहीं हिलने वाला है। वीडियो है वो बिल्कुल स्मूथ बनेगी। तो क्वालिटी काफ़ी बेहतर है। मैं इतना ही कहूँगा भाई, चीज़ बढ़िया है, ले लो। अगर आप एक बढ़िया फ्लेक्सी फ़ोन यूज़ करते हो तो ये बिल्कुल ले सकते हो, अगर आपको वीडियोग्राफी का शौक़ है तो। अदरवाइज़ ये काफ़ी महंगा है, 10,000 रुपये की लगभग है। अभी ऑफर में है तो 10,000 रुपये की लगभग है। तो मेरे ख्याल से एक मिड रेंज फ़ोन यूज़ करने वाले को ये बिल्कुल नहीं लेनी चाहिए। बाकी अगर आप एक फ्लेक्सी फ़ोन यूज़ करते हो तो चीज़ बढ़िया है, ले सकते हो आप। ओके, मैं बाहर इसकी वीडियो स्टेबिलिटी देखने के लिए कुछ वीडियो शूट करूँगा आउटडोर में, वो आप ज़रूर देखना, वीडियो के लास्ट में आपको मिल जाएंगे। और हाँ, अगर वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। और हाँ, इसके आउटडोर वीडियो जो मैंने बनाए हैं वो आप ज़रूर देख के जाना। धन्यवाद।